गाइस इस वीडियो में होम थिएटर के 20-30 बोर्ड में जो हमिंग प्रॉब्लम आती है तो इस वीडियो में आपको वही बताएंगे कि उस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हो। तो वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ऐसी वीडियोस मिलती रहेंगी। तो गाइस सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास एक और बोर्ड है दोस्तों, ये 20-30 IC का ही है। इसमें कई तरीके के बोर्ड आते हैं पर जो काम होता है इनका सेम ही होता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो 3 तरीके के मेरे पास बोर्ड हैं और दोस्तों सब में एक ही प्रॉब्लम आती है और एक ही सबका सॉल्यूशन है। तो दोस्तों मेरे पास ये 12-0-12 और 0-12 का ट्रांसफार्मर है बड़ा वाला। तो सबसे पहले तो इसके हम कनेक्शन कर देते हैं। और गाइस कनेक्शन कैसे करते हैं तो आप यहाँ पर देख लीजिए 12-0-12 की जो आपको पावर सप्लाई लगानी है सेम उसी तरीके से लगा देनी है। और गाइस यहाँ पर सबसे पहले आपको बता दूँ कि जो यहाँ पर ये डायोड है इसी की तरफ आपको यहाँ पर 12-0-12 के मिल जाएंगे। मैंने पीछे से इसको कनेक्ट कर दिया है, तो आपको भी इसी तरीके से कर देना है। और करने के बाद आपको अब क्या करना है, आप यहाँ पर देख सकते हो। अभी मैं इसको बोर्ड में लगा के दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको दिखा दूँ कि यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आ रही है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आ रही है। तो सबसे पहले इसमें ये स्पीकर की वायर हैं, तो इस स्पीकर के वायर में हम एक स्पीकर कनेक्ट कर देते हैं। आप देख सकते हो 8 इंच का ये स्पीकर है, तो इसके वायर को हम ऊपर की साइड में कनेक्ट कर देते हैं यहाँ पर जो स्पीकर लगते हैं। तो हमने स्पीकर को कनेक्ट कर दिया। स्पीकर को कनेक्ट करने के बाद जो एक वायर रह गया ये इसमें दूसरा स्पीकर कनेक्ट कर सकते हैं। फिर इसके बोर्ड को लगाते हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पर किस तरीके की प्रॉब्लम यहाँ पर आ रही है। तो आप देख सकते हो ये कितना हमिंग कर रहा है। और वैसे इसको हीट सिंक को छूने पर ये हमिंग बंद हो जाती है, अगर वैसी हमिंग होती। तो दोस्तों यहाँ पर आईसी का कोई भी गड़बड़ नहीं है, आईसी बिल्कुल ठीक है हमारी। और जो आप देख सकते हो यहाँ पर हमिंग की प्रॉब्लम फिर भी आ रही है। तो इसको कैसे सॉल्व कर सकते हो तो चलिए इस वीडियो में आपको यही बता। अगर आपको आईसी ख़राब है या सही है ये चेक करना है तो सबसे पहले स्पीकर लगा के आप आईसी पर हाथ रख के देखिए। अगर हाथ रखने पर आवाज़ करता है स्पीकर तो आपकी आईसी बिल्कुल ठीक है। और इसी तरीके से जो है आईसी को चेक किया जाता है ऑन बोर्ड। तो दोस्तों अब हमको क्या करना है, तो सबसे पहले आपको बता दूं कि यहाँ पर जो हमिंग वाली ये प्रॉब्लम आती है तो ये प्रॉब्लम कैपेसिटर या डायोड के थ्रू आती है। तो यहाँ पर कैपेसिटर और डायोड की सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है। यहाँ पर आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर मैं डायोड पर हाथ रखता हूँ तो मुझे ये बहुत गर्म लग रहा है ये वाला डायोड। तो दोस्तों अभी हम क्या करेंगे, इस डायोड को हम बाहर निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पर अभी मैं आपको चेक कराता हूँ कितना गर्म हो रहा है। यहाँ पर सोल्डरिंग पेस्ट में लगा के आपको दिखाता हूँ और देखिए कितनी जल्दी मेल्ट कर देता है गरमाई से। तो आप यहाँ पर देख सकते हो तो ये हाल ही में मेल्ट कर देता है और बिना कुछ देरी के। तो देख सकते हो ये कितना गर्म होगा। तो गाइस अब हमको क्या करना है, तो अब हमको इस डायोड को बाहर निकाल देना अपने सोल्डर आयरन से। तो चलिए इसको बाहर निकाल दें। सबसे पहले आपको इसके जो ट्रांसफार्मर के वायर हैं इसको बाहर निकालना है और फिर आपको जो है इस डायोड को बाहर की तरफ निकालना है। अभी भी ये बहुत गर्म हो रहा है, तो चलिए इसको बाहर निकाल देते हैं। तो बाहर निकालने के लिए आपको क्या करना है, मेरे यहाँ पर साइड वाला डायोड जो है ख़राब है तो इसको हम बाहर निकाल देते हैं। बाहर कैसे निकालना है वो आप सोल्डरिंग आयरन से निकाल सकते हो पीछे की तरफ से। तो चलिए इसको बाहर निकाल के फिर आपको दिखाता हूँ। तो बाहर निकालने के लिए पीछे से इसके सोल्डरिंग और ये इस पर सोल्डरिंग आयरन लगाना है और ये गर्म होगा तो पीछे की तरफ ये आसानी से निकल जाएगा। तो यहाँ पर इसकी एक पिन यहाँ पर निकल चुकी है। अब दूसरी पिन निकालने के लिए हम दूसरी पिन पर सोल्डरिंग आयरन लगाएंगे और इसको खींच लेंगे तो ये कुछ इस तरीके से निकल आएगा। अब ये डायोड को हम किस तरीके से चेक करेंगे बाहर निकाल कर, तो इसे चेक करने के लिए मल्टीमीटर को बजर मोड पर रखना है, आप देख सकते हो। फिर आपको क्या करना है, इसके दोनों पिनों पर इन मल्टीमीटर के दोनों प्लस माइनस को लगाना है। एक तरफ रीडिंग बोलेगा और एक तरफ रीडिंग नहीं बोलेगा। यहाँ पर एक तरफ रीडिंग बोल रहा है पर दूसरी तरफ रीडिंग नहीं बोल रहा है। इस कंडीशन में दोस्तों ये डायोड बिल्कुल ओके है। तो इस डायोड में कोई भी कमी नहीं है, जो कमी है हमारी कुछ और है। तो चलिए जो इस डायोड को हम निकाल देते हैं और जो डायोड गर्म हो रहे थे तो सभी डायोड को हम निकाल देते हैं। और निकालने के बाद अब हम क्या करेंगे, निकालने के बाद हम दूसरे डायोड को लगाएंगे। तो दूसरे डायोड को चलिए सबसे पहले इन डायोड को हम निकाल के दूसरे लगा चुके हैं
और निकाल के लगाने के बाद अब इसको बोर्ड में लगाते हैं और फिर आपको दिखाते हैं इसकी हमिंग ख़त्म हुई है या नहीं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमिंग है इसकी ज़्यादा तो ख़त्म नहीं हुई है पर ख़त्म हो चुकी है। 90% इसकी हमिंग ख़त्म हो चुकी है, आप देख सकते हो। गाइस वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।